नमस्कार मित्रों। दोस्तों, आज मेरे पास एक प्रश्न आया था। टिनिटस मतलब कानों में डिफरेंट आवाज़ें आना। तो इसके लिए ये वाली हस्त मुद्राएं अगर आप करते हैं तो इनसे आपकी ये आवाज़ें कुछ ही दिनों में कम होने लगेगी। तो चलिए जानते हैं वो कौन कौन सी मुद्राएं हैं। तो पहले दोनों हाथ इस तरीके से सामने लाएं, पहली उंगली मोड़कर अंगूठे की जड़ में लगाएं, बाकी की उंगलियां सीधी अंगूठे को से ऊपर से दबा कर रखें। ये है वायु मुद्रा दोस्तों। अब इस तरीके से घुटने के ऊपर रखकर मेरुदंड सीधा रखें, इसमें आप जो है 30 मिनट बैठें। तो इससे आपकी जो है वायु नियंत्रण में आएगी, तो आपकी आवाज़ें बंद हो जाएगी। दूसरी मुद्रा आपकी जो है आकाश मुद्रा। बीच वाली उंगली को मिलाकर अंगूठे के अगर भाग से इस तरीके से बैठें, इसको भी 30 मिनट करना है। आकाश मुद्रा, इससे आपको शब्द जो है ठीक से सुनाई देगी, आवाज़ आना बंद हो जाएगी।